My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. हेलो गाइस, मैं हूँ यश फ्रॉम यश एंड थॉर कम्युनिटी और आज हम बात करेंगे TH5 पुशिंग के बारे में। तो यहाँ पर आज हम देख सकते हैं TH5 का एक बंदा है डेड TH5 गाय नाम से। वो टाइटन 2 ही मान लो आप, अप्रॉक्सीमेटली टाइटन 2 ही जा चुका है, जाएगा मतलब। तो आप उसको देख सकते हो, अटैक ये TH7 पर अटैक कर रहा है, बाहर से अटैक कर रहा है और CC में उसने लून और बेबी ड्रैगन लिए हुए हैं। आप देख सकते हो कितने सही अटैक कर रहा है। यहाँ पर अटैक में तो कुछ है नहीं, वैसे खास बताता हूँ तो मैं, सिर्फ पेशेंस है और ये भाई साहब होंगे और ये बंदा ये पेशेंस मैंने इसलिए कहा क्योंकि यहाँ पर टाइटन में क्राउडिंग तो होती है अच्छी, और यहाँ पर इनको बेस भी अजीब अजीब मिलते होंगे। TH11 मिल रहा है, TH12 मिल रहा है, TH10 मिल रहा है टाइटन लीग में, और इन लोग को टाउन स्नाइपिंग करनी होती होगी नहीं होगी। और मेरी लास्ट वीडियो आपने देखी हो तो मैं गिव अवे कर रहा हूँ 15 क्लैन का। एंड शाउट आउट टू स्मिथ गेमिंग यूट्यूब चैनल, उसने भी मुझे बहुत सपोर्ट करा है। और हमने क्लैन नेमेसी भी स्टार्ट कर दिया है, तो आप तब तक ये अटैक देखो कि TH5 का बंदा भी कैसे अटैक करता है। अटैक में तो वैसे भी कुछ है नहीं, मैंने पूरा अटैक देखा, मुझे कुछ समझ में नहीं आया। बेस इतना छोटा सा लग रहा है टाउन अटैक खेल के, और अटैक मतलब इसने बहुत स्पैमिंग करी अटैक्स ट्रूप्स की। यहाँ पर उसने बेबी ड्रैगन छोड़ दिया विजार्ड टावर से, और यहाँ पर उसने आर्चर छोड़ दिया कैनन को टेक डाउन करने के लिए। और यहाँ पर बेबी ड्रैगन भी बढ़िया निकाल रहा है परसेंटेजेस। देख रहा होगा जो यशस्वी कम्युनिटी से नहीं है तो उसको ये पता नहीं होगा कि हमारे पास 50 TH12 अकाउंट है। हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करते रहते हैं जो अच्छा पुशिंग करता है। तो आप क्लैन नेमेसी ज्वाइन करके देख लो, या ज्वाइन नहीं करना तो विजिट ही कर लो कि हमारे पास कितने अकाउंट्स हैं। और यहाँ पर बेबी ड्रैगन टैंक मतलब बेबी ड्रैगन सपोर्ट कर रहा है। जितनी भी स्प्लैश डैमेज डिफेंस बिल्डिंग थी वो सब टेक डाउन कर लिया बार्च ने टेक डाउन कर लिया। और यहाँ पर विजार्ड टावर को मतलब बेबी ड्रैगन ने डिस्ट्रैक्ट कर लिया विजार्ड टावर को। यहाँ पर पूरा बेस निकाल लिया आर्चर्स और बेबी ड्रैगन ने मिलकर। यहाँ पर सिर्फ एक स्प्लैश डैमेज बचा है तो अटैक तो इजी निकल गया, क्योंकि बेस का डिज़ाइन भी मतलब बेस डिज़ाइन था उसका, कुछ उसमें कोई डिफेंस बेस नहीं था ये सेट। अगर ये डिफेंस बेस होता तो यहाँ पर 1 स्टार ही मुश्किल था। और ये अटैक इजीली 3 स्टार हो चुका है। तो पर चलते हैं अपन नेक्स्ट अटैक की ओर। ये अटैक भी TH7 के ऊपर था, इसने भी इस पे 3 स्टार करा था। और ये वेल था TH7 की, इसको इस पे 46 कप्स इसको मिले थे। इसने पहले यहाँ पर स्प्लैश डैमेज निकाल लिया, स्प्लैश डिफेंस निकाल लिया, विजार्ड टावर दोनों। और यहाँ से इसने अब एक मोटार निकाल ली, दो मोटार निकाल लिया, और यहाँ पर इसने ट्रूप्स स्पैम कर दिए। और रेस्ट एंड पीस टू आदिल का डिवाइस। यहाँ पर एक ERC पर थोड़ी प्रॉब्लम दे रहा है। यहाँ से मोटार को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए यहाँ पर थोड़े से ट्रूप्स छोड़े बारबेरियन, और पीछे से आर्चर आ रहे हैं बिल्डिंग्स निकालने के लिए। और ये अटैक सही जा रहा है अभी तक, तो 3 स्टार था ये। 46 कप्स आए थे इस पर, वेल थी तगड़ी, बढ़िया ट्रॉफीज मिल गई थी इस बंदे को। डेड TH5 का है। और यहाँ पर 3 स्टार हो गया है बस। यहाँ पर मोटार और विजार्ड टावर इन अटैक्स में निकालने के बाद बेस तो 3 स्टार है ही। अगर ऐसे डिज़ाइन बेस है, ये भी डिज़ाइन ही बेस था और ये था 3 स्टार। और यहाँ पर रिटर्न करते हैं रिटर्न होम विलेज करते हैं। तो मैं आपको प्रोफाइल दिखाता हूँ इसकी। देखो इसका क्लैन, इसमें मेरे 2 अकाउंट्स हैं। ये देखो ये इसकी मतलब टाइटन 2 चले जाएगा आज, अगर इसको अच्छा बेस मिल जाता है। इसका बेस भी आप देख सकते हो कितना छोटा है, देखना बेस देखो इसका कैसा कितना छोटा बेस है। तो बस आज के लिए इतना ही। और चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और कमेंट कर दो भाई कि तुम्हें क्लैन चाहिए, जो पुरानी वीडियो थी।